दोस्त अगर आपके मोबाइल में ये जो स्पीकर दिया है इससे आवाज़ आना कम हो गया या फिर आवाज़ ही नहीं आ रहा है, कैसे ठीक करेंगे आज इस वीडियो में। मोबाइल में कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आप मोबाइल के अंदर करने के बाद जब आपने नया नया फ़ोन लिया था तेज़ आवाज़ आता था वैसा हो जाएगा। स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम्स हैं सारे प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताऊंगा। अगर आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर बहुत ही कम आवाज़ सुनाई दे रहा है, कैसे आप यह स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को बिना स्किप करें आखिर तक ज़रूर से देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको फ्री अच्छा लगे फ्री से कुछ भी सीखने को मिलता है ज़रूर से फ्री पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। वही दोस्तों मैं आपको साथ सकता हूँ किसी भी कंपनी के मोबाइल में स्पीकर प्रॉब्लम कैसे आप ठीक करेंगे। इसके लिए आपको मोबाइल के अंदर सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा नीचे ऑप्शन है साउंड्स एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करना है और इसके अंदर आपको एक सेटिंग चेक करना है। आपको देखना है कहीं आपका मोबाइल यहाँ पर म्यूट या फिर वाइब्रेशन पर तो सेट नहीं है। अगर यहाँ पर म्यूट या फिर वाइब्रेशन पर यह सेट रहता है स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है, आवाज़ सुनाई नहीं देता है। इससे आपको यहाँ पर साउंड पर सेट करना है। इससे स्पीकर से आपको आवाज़ सुनने को मिलेगा, आवाज़ आएगा, ठीक है। इसे साउंड पर सेट कर लीजिए। ये था पहला सेटिंग। अभी बढ़ते हैं दूसरा सेटिंग। स्क्रॉल करके नीचे आइए, नीचे ऑप्शन है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स, ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। फिर इसके अंदर आपको देखिए ऑप्शन देखने को मिलेगा डॉल्बी एटम्स, ये सेटिंग आपको बंद मिलेगा तो ये सेटिंग आपको ऑन करना है। जैसे मैं आपको बता दूं ये मेरा सस्ता फ़ोन है जिसकी वजह से ये सेटिंग ऑन नहीं कर सकता मैं, ठीक है। अगर आपका थोड़ा सा महंगा फ़ोन होगा ऐसे में आप यहाँ से डॉल्बी एटम्स ये सेटिंग ऑन करेंगे, इससे स्पीकर का आवाज़ कई गुना तक बढ़ जाएगा और क्लियर आवाज़ आपको स्पीकर से साउंड सुनने को मिलेगा, ठीक है। और जो नंबर 3 सेटिंग आपको करना है इसके नीचे ही ऑप्शन एडोब साउंड और आपको यहाँ से सेटिंग ऑन नहीं करना है। एडोब साउंड के ऊपर क्लिक कीजिए तो ये सेटिंग ओपन हो जाएगा। यहाँ से ये सेटिंग आपको ऑन करना है। फिर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर नो बूस्ट या फिर अंडर 30 ईयर्स ओल्ड पर यह सेट होगा। तो आपको यहाँ पर ओवर 60 ईयर्स ओल्ड ये सिलेक्ट करना है। क्यों करना है मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। ये एज के हिसाब से साउंड बढ़ा देता है। आप सभी को पता है उम्र बढ़ने के साथ ही एज बढ़ने के साथ ही जो सुनने की शक्ति होती है वो कम हो जाता है। अगर आप यहाँ पर ओवर 60 ईयर्स ओल्ड पर कर लेती हो तो ये क्या होगा, इससे आवाज़ जो साउंड है बढ़ जाएगा, ठीक है। ये सेटिंग आपको करना है। अगर आप ये सारे सेटिंग कर लेते हैं तो देखना स्पीकर में जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा, स्पीकर का आवाज़ जो साउंड है बढ़ जाएगा, ठीक है। अगर आपने ये सारे सेटिंग कर लिया है तब भी अगर स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, ठीक है, अगर सब भी स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है तो मैं आपको आखिरी सेटिंग बता देता हूँ। इसलिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में आना है, ठीक है। सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ पर सर्च कर लीजिए वॉल्यूम बूस्टर। सबसे ऊपर आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। मैं आपको रेटिंग भी चेक करके दिखा देता हूँ। 4.3 रेटिंग है, 5 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं। तो ये ऐप आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। ऐप्स डाउनलोड करने के बाद ओपन कीजिए। जैसे आप ये ओपन करते हैं ये परमिशन यहाँ से अलाउ करना है। ऊपर ऑप्शन है वॉल्यूम, इसे आप यहाँ से फुल रख सकते हैं। ये फ़ोन का वॉल्यूम है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये फ़ोन का वॉल्यूम है। नीचे ऑप्शन है बूस्ट। अब यहाँ पर आपको बूस्ट इसे डायरेक्ट फुल नहीं करना है, सबसे पहले आपको इसे 10% पर रखना है। अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर एक म्यूजिक या फिर वीडियो प्ले करके सुनना है। अगर आवाज़ सही आ रहा है इसे और बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लग रहा है तब भी आवाज़ कम आ रहा है स्पीकर से, अब इसे यहाँ पर 20% कर दीजिए तो देखना स्पीकर का आवाज़ जो है साउंड है कई गुना तक बढ़ जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट आपको फुल नहीं करना। अगर आपको लग रहा है 20% के अंदर भी कम आ रहा है आवाज़ तो इसे आप थोड़ा सा फिर बढ़ा सकती हो। अगर आप ये सारे सेटिंग कर लेती हो आप खुद देखना जब आपने नया फ़ोन लिया था स्पीकर से जैसे तेज़ आवाज़ आ रहा था ठीक वैसा ही आपके मोबाइल का स्पीकर बन जाएगा नया जैसा। अगर आपको फ्री अच्छा लगा हो, फ्री से कुछ भी सीखने को मिला हो ज़रूर से फ्री पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।